हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आई होप सब बढ़िया होंगे। मैं इधर हूँ, मैं भी बढ़िया हूँ गाइस। आज जा रहे हैं गाइस अपनी गाड़ी का थोड़ा सा काम कराने। और जैसे कि आप लोग जानते हैं कल संडे है, कल संडे राइड के लिए निकलेंगे। इस चक्कर में थोड़ा बहुत गाड़ी का काम करा रहे हैं। दिखाता हूँ मैं क्या क्या दिक्कत आ रही है गाड़ी में गाइस। जैसे गाड़ी आप जानते हैं गाइस, लीवर टूटा हुआ है गाड़ी का। और ये पूरी गाड़ी आप देख सकते हैं पूरी हिल्ली है। और इस साइड से भी क्रैश हो गई थी। हो सकता है नंबर प्लेट भी चेंज कराया, नंबर प्लेट भी टूट चुकी है गाइस ना की। और आप देख सकते हैं फुट रेस का थोड़ा ये भी है, इसको भी सही कराएंगे। आधा टूटा हुआ है इधर से। और बाकी छोटा मोटा काम है। बैक इंडिकेटर है जो हमने फेविक से चिपका रखा है, इसको भी ठीक कराएंगे। और बाकी हो सका तो मीटर पे दोबारा टेपिंग जाली अपन स्टार्टिंग कराएंगे। तो ठीक है गाइस, मिलते हैं गाड़ी के ऊपर। हेलमेट पहनते हैं अपना। ठीक है गाइस, अपन लोग चलते हैं गाड़ी का काम कराने और थोड़ा काम भी कराएंगे गाड़ी के अंदर, उसको चेक करेंगे। तो ठीक है भाई लोग, अपन निकल लिए, चलती हैं बालूगंज में गाड़ी का थोड़ा काम कराना है अपन को, जैसा कि मैंने अगली ब्लॉग में बताया था आपको। तो हेलो गाइस, हम लोग काम तो करा के आ गए हैं। गाड़ी में लीवर टूटा हुआ था, लीवर चेंज करा लिया। और ये मांस अपन को मिला नहीं, तो बाकी जो हिल्ली थी उसको भी अपन लोगों ने ठीक करा लिया नीचे से। मैंने हेडलाइट भी डलवा दी है। तो कल संडे राइड है, कल संडे राइड में मिलते हैं आप लोगों को गाइस। ब्लॉग अच्छा लगा तो ब्लॉग को लाइक करना, कमेंट करना। तब तक के लिए टिल देन बाय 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 बाय। और बाकी मिलते हैं कल राइड पे, संडे राइड है कल। ठीक है गाइस, बाय बाय।